बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आज का व्लॉग शुरू करते हैं। आज का व्लॉग जो है वो कुछ स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज मैं और मेरे फ्रेंड्स हम लोग जा रहे हैं डेज़र्ट और एक रात स्पेंड करेंगे डेज़र्ट में। और फुल सीन्स होने वाले हैं आज भाई के बोन फायर वर्क एंड एवरीथिंग। तो आज का व्लॉग जो है वो बहुत स्पेशल होने वाला है। 11:30 हो चुके हैं और मैं तैयार हूँ और अभी मैंने जाके हुरैरा को लेना है। और फिर हमने इब्राहिम की बर्थडे है, क्योंकि उसकी ट्रीट है, तो उसके लिए केक ऑर्डर किया हुआ है, वो केक लेना है। और फिर हम सब इकट्ठे होंगे इब्राहिम के और वहाँ से हम रवाना होंगे। तो इंशाल्लाह इब्राहिम के जाके मिलते हैं। सी यू। पीछे हो जाना। वाह वेलकम बैक। और अब हम इब्राहिम के घर पहुंच चुके हैं, द बर्थडे बॉय। और उसके घर के हालात कुछ इस तरह है कि पीछे रूम देख सकते हैं आप। इब्राहिम ने साइकिल रखा हुआ है, लेकिन क्योंकि साइकिलिंग उसकी ज़रूरत है, आप देखें। और ये उसने रखा हुरैरा हटना, ये उसने एक मशीन भी रखी हुई है। किधर गई ये इब्राहिम का ना अपना पर्सनल रूम है। आपको दिखाते हैं कितना खूबसूरत है माशाल्लाह। चेक करें ज़रा, ऑसम। ये देखें, यहाँ आप क्रिकेट भी खेल सकते हैं। यस शाबाश, स्ट्रेट मारो, स्ट्रेट ड्राइव नहीं मारनी। ये इब्राहिम। सो अभी अब हमें, वैसे हम समझ रहे थे कि हम लेट हुए हैं, लेकिन हम लेट नहीं हुए अभी तक। जो है वो हम आए हैं और एक दो और दोस्त आए हैं, तो बाकी दोस्त आते हैं तो फिर इंशाल्लाह 1 बाय 1 सबसे मिलते हैं। सो जी, ये हमारे बर्थडे बॉय इब्राहिम जो हमें ट्रीट दे रहे हैं। इब्राहिम से हाय। Hi, he's so cute, Doraemon. Hello everyone, and now with me one of my dude, Hadi Malik. Hadi, say hi. हाय। So जी, हम लोग दोस्त इकट्ठे हो चुके हैं और अब हम इंशाल्लाह यहाँ से रवाना होंगे। एंड शरीय बासी सही कमेंट्री सही होनी चाहिए आपके व्लॉग की। तो इंशाल्लाह अब यहाँ से निकलेंगे, काफ़ी लेट हो गया, इट्स ऑलमोस्ट 2 PM। तो इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती रहेगी। हेलो एवरीवन, तो हमारा सफ़र स्टार्ट हो गया और हमारे साथ शेरी भाई हैं, समी भाई हैं और हुरैरा जानदार। और इसे छोड़े से इग्नोर करें। ये भी है साथ, कह रहा था ले जो। तो इंशाल्लाह जाके मुलाकात होती है। ऐसा इधर देखो, छोड़ो। सीन्स ऐसे जा रहे हैं कि हर कोई लगा हुआ है सामान जो है अनलोड करने के लिए, और गन्ने भी खाए जा रहे हैं यहाँ। असद चेक करें, कॉल हो रही है, साथ साथ गन्ना भी चल रहा है। सफ़र लंबा था और हमने कुछ भी नहीं खाया था, नाश्ता वगैरह कोई नहीं किया था, तो इसलिए भी भूख जो है वो बहुत ज़्यादा लग रही थी। तो जी फाइनली हम जो है फार्म हाउस पहुँच गए हैं, किला दड़ावर। और यहाँ दोस्त है, उसका फार्म हाउस है और यहाँ सब अरेंजमेंट होंगी। तो बहुत प्यारा जो है व्यू, बहुत अच्छा है यहाँ का। ट्यूबवेल लगा हुआ है और फुल जिस तरह कहते हैं देसी माहौल है। और पीछे सब जो है वो सामान जो है वो गाड़ियों से निकाल रहे हैं। तो
धूप बहुत ज़्यादा है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि अब थोड़ी देर में यहाँ सामान वगैरह अपना सेटल करके सारा तो किला दरावर उसकी तरफ चलेंगे। सो जी फाइनली किला दरावर पहुँच चुके हैं और किला दरावर की मेन गेट की तरफ जा रहे हैं। और ये हादी जा रहा है। हादी तो 1.5-2 घंटे के सफ़र के बाद किला दरावर पहुँच चुके हैं और अब यहाँ अंदर चल के देखते हैं। कह रहे वीलॉग बन रहा है वीलॉग। अबासी क्या बन रहा है? वीलॉग सर हैं? ये वीलॉग वीलॉग। So you know we are heading towards the main building of किला दरावर। मेन की तरफ जा रहे हैं हम और सब जो लोग हैं वो जा रहे हैं उधर और मैं पीछे ब्लॉग कर रहा हूँ अपना। ये हमारा बहुत प्यारा दोस्त है जिसकी बर्थडे है, इब्राहिम समी। हेलो एवरीवन, अब इस टाइम हम सबसे टॉप पे हैं किला दरावर के, साहिली पट्टी के बहुत करीब। साहिली पट्टी नहीं है। और असद मसूद जो है वो अपनी अम्मी से बात कर रहे हैं। मैं शौक से लगे हुए आज तो आराम से आना, देख के बड़ा प्यारा सीन है। पीछे देखें। क्या कहोगे रेरा? मैं यही कहूँगा यहाँ आना चाहिए, ठीक हो गया। ये देखें बहुत प्यारा सीन है। पीछे सनसेट हो रहा है और आगे ये सारा जो है वो किला है। अभी तो इसकी हालत बहुत ख़राब हो गई है। जब मैं पहले एक बार आया था तो फिर भी बेहतर था और अंदर इसमें जेल हर चीज़ है, लेकिन पता नहीं चलता अब। काफी ऊपर है यार। डन हो गया। और इब्राहिम द बर्थडे बॉय जाना तो सही जामन दो। कैमल राइड एंजॉय कर रहे हैं। एंगल तो फिर चल भाई। वेल शॉट यार। और ये देखे ये क्रॉस किया। टांग मार साइड से। नहीं टांग मार। ओए इसको पत्थर मारो, इसको पत्थर मारो। तेरी बना दूं तस्वीर? नहीं सो जी अभी पता चला किला बंद हो रहा है और अब किले से हम जा रहे हैं डेरे पे। और डेरे पे जो है वहाँ जो सीन्स होंगे वो आपको दिखाएंगे। यहाँ के सीन्स आपने देख लिए कि सीन्स कुछ ऐसे थे। You lay there on the kitchen floor. It seems like you can't take no more. I'm sorry, but
when my engine starts. I just can't get enough. I'll nut you up and tie you down, so you'll be here, won't sneak around. I'll lace you up. अंदर वो गिलास आ गया पानी का, वो बोतल के अंदर पानी डाल लो, वहाँ पानी डाल लो। सो जी खाना वगैरह खाने के बाद, सब कुछ करने के बाद जो है अब हमने बोनफायर स्टार्ट कर दिया है और बारबेक्यू हमारा रेडी है। तो अब कुछ फायर वर्क करेंगे और फायर वर्क करने के बाद जो है बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे इब्राहिम की। केक कट करेंगे। मैं इन फ्रंट ऑफ कैमरा नहीं आ सकता क्योंकि लाइटिंग कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। तो आज का व्लॉग जो है आज यहाँ ही ख़त्म करते हैं क्योंकि अब खाने का टाइम है दोबारा से और खाना वगैरह खा के जो है वापसी के लिए निकलेंगे। तो अगर ये आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। तू मुंह की ओर कर जा, तू